माइक्रोवेव ओवन हमारे किचन का एक अहम हिस्सा बन चुका है। इसकी ज़रूरत हमें वक्तन ब वक्तन पड़ती ही रहती है। चाहे आपको अपना ठंडा खाना गर्म करना हो या कोई चीज़ पकानी हो या फिर किसी चीज़ को बेक करना हो, वो ओवन के ज़रिए बआसानी हो जाता है। लेकिन क्या आप उन चीज़ों के बारे में जानते हैं जो कि ओवन में नहीं रखनी चाहिए? इनमें से कुछ चीज़ें तो ओवन के यूज़र गाइडलाइन में भी लिखी होती हैं और इन चीज़ों को ओवन में गर्म करने से आपको किसी ख़तरे का सामना भी करना पड़ सकता है। क्योंकि ओवन जिन माइक्रोवेव्स पर वर्क करता है, तो ये चीज़ें उन माइक्रोवेव्स के अगेंस्ट वर्क करती हैं। तो इसलिए कभी भी इन चीज़ों को ओवन में गर्म मत करें। सबसे पहले नंबर पर है सलाद के पत्ते या लीफी ग्रीन्स। अगर आप इनको ओवन में रखेंगे और इसको गर्म करेंगे तो ये भी मुमकिन है कि स्पार्क कर जाएं या जल जाएं, तो ये आपकी सेहत के लिए मुफीद साबित नहीं होंगे। तो ये मुनासिब नहीं है कि आप इनको ओवन में गर्म करें और इससे आग लगने का ख़तरा भी पैदा हो सकता है। दूसरे नंबर पे है कच्चे चावल या रॉ राइस। कच्चे चावलों में बड़े ख़तरनाक तरह के जरासीम पाए जाते हैं और अगर आप इसको माइक्रोवेव में पकाएंगे काफ़ी ज़्यादा जरासीम रह जाते हैं जो कि आपके चावलों में बाकी रह जाते हैं, तो ये बाद में फूड पॉइजनिंग का सबब भी बन सकती हैं। तो इससे भी परहेज़ करें। अगर कभी आपने अंडे को माइक्रोवेव में गर्म किया हो तो आपने नोटिस किया होगा कि वो अंडा बहुत ज़्यादा सख्त हो जाता है या तो वो रबड़ की तरह बन जाता है, जो कि खाने के काबिल बिल्कुल भी नहीं रहता। और अगर आप कच्चे अंडे को ओवन में पकाएंगे तो हो सकता है कि वो हाई टेम्परेचर के बाइस अंडा फट जाए। इसलिए अंडे को हमेशा चूल्हे पर ही पकाएं। स्टाइरोफोम भी एक किस्म का प्लास्टिक होता है जिसको ओवन में गर्म नहीं किया जा सकता, लेकिन अगर आप इसको ओवन में अगर गर्म करेंगे ये पिघलना शुरू कर देगा। इसके पिघलने की वजह से इसमें से कुछ केमिकल रिलीज़ भी होते हैं जो कि फूड में जा सकते हैं। आगे आते हैं पेपर बैग्स। पेपर बैग्स को भी ओवन में मत रखें क्योंकि पेपर बैग्स भी इतने काबिल नहीं होते कि वो ओवन के हाई टेम्परेचर को बर्दाश्त कर सकें। ओवन के हाई टेम्परेचर के बाइस पेपर बैग्स जल भी सकते हैं। ज़्यादातर ब्राउन बैग्स जलते हैं और पॉपकॉर्न बैग्स इस काबिल होते हैं कि वो हीट को बर्दाश्त कर सकें। अगले नंबर पर है ग्रेप्स। यकीनन कोई भी अंगूरों को माइक्रोवेव में गर्म नहीं करता और कोई गर्म अंगूर खाना भी नहीं चाहता, लेकिन थ्रेलिस्ट के मुताबिक अगर आप अंगूरों को माइक्रोवेव में गर्म करते हैं तो इसका फायरी सा प्लाज्मा बन जाता है जो कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। आगे आती हैं मिर्चें। अगर आप मिर्चों को ओवन में गर्म करते हैं तो ये आग लगने का बायस भी बन सकती हैं और साथ ही साथ मिर्चों में से जो केमिकल्स निकलते हैं वो आपकी आँखों में जलन का बायस भी बन सकती हैं। तो इसलिए मिर्चों को भी ओवन में गर्म ना करें। बहुत सारे प्लास्टिक ऐसे होते हैं जिनको ओवन में रखा नहीं जा सकता क्योंकि जब आप उनको ओवन में रखते हैं तो वो पिघलना शुरू कर देते हैं और पिघलने के बायस उनमें से कुछ केमिकल्स रिलीज़ होते हैं जो कि आपके खाने में जाकर आपके लिए नुकसानदा साबित भी हो सकते हैं। तो हमेशा ये चेक कर लें कि ये प्लास्टिक ओवन में रखना मुनासिब है भी या नहीं। अगर आप बर्फ़ वाले गोश्त को जल्दी पकाने के लिए ओवन में गर्म करते हैं तो ये मुनासिब नहीं है क्योंकि ओवन बर्फीले गोश्त को सही तरीके से गर्म नहीं कर पाता, जिसके बायस काफ़ी ज़्यादा बैक्टीरिया उसमें रह जाते हैं जो कि ठीक नहीं है। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। और क्या आप इसके अलावा भी किसी चीज़ के बारे में जानते हैं जो कि ओवन में गर्म नहीं करनी चाहिए? तो हमें कमेंट सेक्शन में बताएं और मज़ीद इस तरह की वीडियोस के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।